नमस्कार, मैं सुनीता बिश्नोई। मेरे चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं बनाने जा रही हूँ कप ड्रॉप्स, जो सर्दियों में विक्स का काम करती हैं और इसे बनाना बहुत ही आसान है। तो चलिए हम देख लेते हैं हमें किन किन चीज़ों की आवश्यकता होगी। मैंने 1 कप चीनी ली है और इसी कप से मैं आधा कप पानी लूँगी। कुछ तुलसी की पत्तियाँ ली है मैंने। 1 चम्मच मैंने दालचीनी का पाउडर लिया है। 1 चम्मच मैंने सौंठ का पाउडर लिया है। 1/3 चम्मच मैंने काली मिर्च ली है। 1 चम्मच मैंने लौंग का पाउडर लिया है और 1 चम्मच मैंने मुलट्ठी का पाउडर लिया है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। गैस पे मैंने एक पैन ले लिया है और गैस को ऑन कर दिया है मैंने। सबसे पहले मैं इसमें 1 कप चीनी डालूंगी और इसी कप से मैं आधा कप पानी डालूंगी। और इसे अच्छे से मिक्स कर दूंगी मैं चीनी और पानी को। चीनी और पानी को अच्छे से घोलकर फिर मैं सारे इंग्रेडिएंट्स इसमें डाल दूंगी और अच्छे से पकाऊंगी। एक बार मैंने फ्लेम को हाई पे रखा है, बाद में हम इसे सिम कर देंगे। जब तक हमारी चीनी घुल रही है तब तक हम हाई फ्लेम पे इसे घोलेंगे। जब तक चीनी घुल रही है तब तक हम तुलसी के पत्तों को छोटे छोटे टुकड़ों में काट लेंगे। चीनी हमारी अच्छे से घुल चुकी है। अब हम फ्लेम को सिम कर देंगे और हमने तुलसी के पत्तों को भी हाथ से बिल्कुल बारीक काट लिया है। हाथ से ही हमने इसे मैश कर लिया है, चाकू से नहीं काटा। और अब हम चाशनी में सारे इंग्रेडिएंट्स डाल देते हैं एक साथ। दालचीनी डाल रही हूँ मैं, सौंठ पाउडर, काली मिर्च, लौंग पाउडर, मुलट्ठी पाउडर और ये तुलसी के पत्ते। याद रखें, फ्लेम को हमें बिल्कुल ही मीडियम रखना है, हाई नहीं करना और लगातार इसे चलाते हुए पकाना है। और एकदम चाशनी गाढ़ी हो जाएगी जब हम इसे मीडियम फ्लेम पे 20 से 25 मिनट तक पकाएंगे। लगातार चलाते हुए पकाते रहिए आप। बिल्कुल भी इसकी फ्लेम हाई नहीं करनी है। यदि आप हाई फ्लेम पे इसे पकाएंगे तो ये जल जाएगी और इसका स्वाद भी खारापन लगेगा आपको इसके स्वाद में। इसको हमें मीडियम फ्लेम पे ही पकाना है लगातार 25 से 30 मिनट तक। इसकी फ्लेम बिल्कुल भी हमें हाई नहीं करनी है, वरना ये नीचे चिपक जाएगी। और लगातार आप इसे हाथ से चलाते हुए पकाते जाइए। बिल्कुल एकदम से हमें इसे गाढ़ी कर लेना है, जमने वाली कंसिस्टेंसी तक गाढ़ी कर लेना है इसे। बस आपको फ्लेम का थोड़ा ध्यान रखना है, फ्लेम आपकी मीडियम ही रहनी चाहिए। अभी हमें थोड़ा और समय लगेगा, ये काफ़ी थिक होती जा रही है। सिरप काफ़ी गाढ़ा हो गया है, तो चलिए हम इसे चेक कर लेते हैं। हमने एक बाउल में पानी लिया है और इसमें हम अब 1-2 ड्रॉप गिराकर देखेंगे। ये ड्रॉप हमारी पानी में जम गई है और हाथ से हम जब इसे इकट्ठा करेंगे तो ये बॉल बन जाएगी। अगर ये इस तरह बॉल बन रही है तो आप समझिए हमारा सिरप रेडी है। तो चलिए हम इसे बना लेते हैं टेबलेट और आंच को मैं ऑफ कर देती हूँ। ये मैंने एक बटर पेपर लगाया है, इस पे अब मैं चम्मच से ड्रॉप को गिराऊंगी। छोटी छोटी हमें टेबलेट बनानी है तो ध्यान से हम इसको गिराते रहेंगे। इसमें आप शहद भी यूज कर सकते हैं, लेकिन मैंने शहद को स्किप किया है।
आप चाहें तो इसमें 2 चम्मच शहद भी ऐड कर सकती हैं। इसके ऊपर अब हम पीसी हुई चीनी डाल देंगे ताकि ये सूखने के बाद चिपके नहीं आपस में। आप इस पे आइसिंग शुगर भी डाल सकते हैं। तो इसे हम रूम टेम्परेचर पर आधा घंटा छोड़ देंगे। ये देखिए हमारी कप ड्रॉप्स तैयार है, जो सूखकर बहुत ही आसानी से उतर रही है। इसे आप एक एयर टाइट कंटेनर में भर के महीने भर के लिए स्टोर करके रख सकते हैं। हमारी कप ड्रॉप्स बनकर तैयार हो गई है। इस पे आप थोड़ी सी चीनी और डाल लीजिए ताकि ये आपस में चिपके नहीं। सर्दियों में जो हम नॉर्मली काढ़ा तैयार करते हैं घर पे हल्की फुल्की खांसी जुकाम होने पर, बस ये वही काढ़ा है जिसको हमने सिरप बना करके ठोस बना लिया है। तो आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। यदि आपको मेरी रेसिपी पसंद आई है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और बेल आइकन का बटन दबाना ना भूलें ताकि मेरी आने वाली रेसिपीज़ की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। थैंक यू।